हेलो व्हाट्सअप गाइस। तो कैसे हो आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं पबजी मोबाइल के अंदर आप अपनी जो गेम की साउंड होती है या फिर फुटस्टेप्स हो गए, गोलियां चलने की आवाज़ है, उस सबको कैसे बढ़ा सकते हो। लाइक कि आपके पास कोई गेमिंग हेडफोन्स ना हो महंगे वाले। सो गाइस हर कोई के पास तो नहीं हो सकते, किसी के पास चीप क्वालिटी हो या फिर सस्ते वाले हो जिसका साउंड बेस इतना अच्छा ना हो। सो गाइस आप कैसे उसको मतलब बढ़ा सकते हो, उसी हेडफोन्स के अंदर गेमिंग हेडफोन्स के मजे कैसे ले सकते हो। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहना, और वीडियो अच्छी लगे तो गाइस एक लाइक कर देना, और चैनल पर नहीं होता यार सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी बकवास के। सो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, आपको प्ले स्टोर के ऊपर एक ऐप मिल जाएगा वॉल्यूम बूस्टर करके। सो गाइस लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। और उसके बाद आपको होम स्क्रीन पे जाके इस पर एक बार प्रेस करना है, और प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा ये थोड़ा बूस्ट का ऑप्शन है। यहाँ पे आपको मतलब आपके जो एयरफोन्स होता है उसके हिसाब से आपको रख लेना है जितना भी रखना हो। तो मेरे पास थोड़े अच्छे एयरफोन्स है, इसलिए मैं थोड़ा कम ही रखूँगा। और उसके बाद आपको गैस क्या करना है, आपकी पबजी मोबाइल ओपन कर लेनी है, और वहाँ पे जाने के बाद आपको ऑडियो के सेक्शन में जाना है, और फिर म्यूज़िक जो होता है उसको बिल्कुल कम कर देना है, और जो आपका स्पीकर होता है उसको थोड़ा मीडियम पे रख देना है, जिससे आपके जो गेम का बंदों का साउंड होता है वो इतना भी ना आए कि आपको गेम का साउंड ना आए। सो गाइस ये एप्लीकेशन क्या करेगा, आपकी जो पूरे फ़ोन की जितने भी वॉल्यूम होगी ना उसको बूस्ट कर देगा। सो गाइस यही थी आज की वीडियो अच्छी लगी तो गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पर नहीं होता यार सब्सक्राइब कर देना। और गाइस इस एप्लीकेशन को ज़रूर ट्राई करना यार, मेरे बहुत बंदे मेरे जो फ्रेंड्स हैं वो ट्राई करते हैं जिनके पास इतने अच्छे एयरफोन्स नहीं है। मैं खुद कभी कभी करता हूँ जब मेरे मतलब मैं कहीं बहुत बंदों के बीच में बैठा हूँ, जिससे मेरे को पबजी मोबाइल का जो साउंड होता है वो अच्छे से आ जाए। सो गाइस मिलता हूँ आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय एंड सायोनारा।